अभी उधर काम करना चाहिए, थोड़ी गड्ढा बनाना चाहिए। देखो इनका पानी कम हो गया। ये क्या हो रहा है, धक्का मारा ना प्रेस ला रहा है तब हो रही है। मिट्टी में जान नहीं आ रहा। लोगों को मकान खाली करके जाना पड़ा है। चले जाएंगे यार, और क्या होगा।